And your face. I don't care, my face दिख सके. पैर दुख रहा रे. रोज रोज करना, ठीक है? ठीक है, तो आएगी तो डेली करूँगी. तुम लोग नहीं जाते? अरे ऑनलाइन क्लास के बाद तुरंत आ जाऊंगी. छोड़ देना, कर देना. एक्सपोजर ज़्यादा हो रहा है तुम लोगों का. मोबाइल को एक्सपोजर ज़्यादा हो रहा है. आंखें तेरे तो बहुत ज़्यादा हो रहा है. बड़े छोटे का कम हो रहा है. लगभग तो 6-7 घंटा लगातार बैठती है. ऐसे मारने से ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होता है, पता है, दिमाग में. जब सर दर्द होना, ये तो सुना है मेरा दर्द. मस्त लग रहा है ना. एक तो कैसे है पता है, जिगली बॉल नहीं होता है, ठाटा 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 टा करके. गूज़बम्स आ रहे हैं. क्या हुआ रे? रिलैक्सेशन होता है इससे यार. फील करने दो फिर. तुम लोग का छोटा टाइम में ऐसे मसाज कर देता ना अच्छे से. क्यों छोड़ दिया? अच्छा नेक मसाज स्टिफ हो जाता है ना किसी का, इसे हिलाने से भी दुखता है. उन लोग के लिए बहुत अच्छा है. నీకు అర్థమవుతుందా? मेरे बात एकदम कंप्लीट कर ले दिख रहा है. डायन लग रही हो, कौन बोलेगा? और क्या बोल? मैंने सिर्फ आँखों को बोला. टेबल लगा. Shut up.
दूंगा ना तेरे को। तो क्या अंदर ही पैक कर दोगे? इतने बंद कर दूं? क्यों मसाज अच्छा नहीं लग रहा है? नहीं, फिर क्यों हंसी हो रही? रिलैक्स महसूस करना चाहिए। ऐसा मत। यस बॉस। ठीक दिख रहा है? नहीं कहते हाँ बंद कर। लाल हो गया कान। इधर आ जा।
उस तरफ से इस तरफ आई है ना। रिलैक्स महसूस करो ना, दर्द को महसूस करो, एकदम फ्री हो जाना चाहिए। मैं रहती तो अभी तक सो जाती। अचानक नहीं छोड़ना चाहिए, ऐसा ना प्रोसेस रहना चाहिए। हाँ चल।